यस, साथ में ब्रश रोटेट होना चाहिए, रोटेट रोटेट। यस, अब नीचे ड्रायर रख के इसको डायरेक्शन चेंज करो ब्रश की, बाउंस दो। यस, अब ऊपर से नीचे तक मोशन में करो। यस, परफेक्ट परफेक्ट। यस, अब एक लास्ट अपवर्ड में करना है, डालो यहाँ पे इस डायरेक्शन में। यस, और इसको ऊपर की तरफ फोल्ड कर दो। यस, अब पूरा ऊपर तक ले जाओ ले जाओ। यस, परफेक्ट। यस, डन।